आपने कभी सोचा है कि जब हम छींकते हैं तो हमारी आंखें अपने आप बंद क्यों हो जाती हैं? हम चाहे जितना भी कोशिश कर ले, बिना आंखें बंद किए छींक पाना नामुमकिन होता है। जब हमारी नाक में धूल, पॉल्यूशन या कोई अन्य बाहरी कण घुसता है तो हमारा दिमाग तुरंत उसे बाहर निकालने का आदेश देता है। इस दौरान हमारे डायफ्राम और सांस की मांसपेशियां तेजी से एक्टिव होती हैं। जब छींकने का प्रेशर बनता है तो प्रेशर सिर और चेहरे के कई हिस्सों में फैलता है। हमारी आंखें और नाक के बीच एक खास कनेक्शन होता है जिसे ऑर्बिक्युलरिस ओकुलो मसल्स कहते हैं। ये मसल्स छींके के दौरान एक्टिव हो जाते हैं और आंखें अपने आप